बसमीम् अल्लाकम नाज्रीन आप देख रहे हैं आर्ट आर्ट क्यू क्रिएशन और मैं हूँ आपका होस्ट रुकम सईद नाजरीन हाल ही में कैंटोमेंट बोर्ड्स के इलेक्शंस हुए हर किसी को ये नहीं मालूम कि के कैंटोनमेंट बोर्ड इलेक्शंस होते क्या हैं कैसे होते हैं इसकी ज़रूरत क्यों पेश आती है इसकी साख्त क्या है इसके ढाँचा क्या है तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएँगे के कैंटोनमेंट बोर्ड्स इलेक्शंस क्या होते हैं कैसे होते हैं इसकी ज़रूरत क्यों पेश आती है और इसकी साख्त क्या है सबसे पहले तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि के कैंटोनमेंट होता क्या है कैंटोनमेंट उस जगह को कहा जाता है जिस जगह पर पाकिस्तान की मिलिट्री मौजूद होती है और कैंटोनमेंट उनके एक किस्म की रहाइश होती है जिस इलाक़े में कैंटोनमेंट होता है इस इलाके को कैंट एरिया कहा जाता है आपने ये सुना तो होगा कि फ़लां कैंट में ये गया तो फ़लां कैंट में ये वो हुआ फ़लां कैंट में ये था फ़लां कैंट में वो था वगैरह वगैरह तो इस कैंट एरिया में मिलिट्री के साथ साथ सिविलियन यानी कि आम लोग भी राइश पजीर होते हैं और हर कैंट का एक मखसूस एरिया होता है यानी उसकी एक बाउंड्री हद जो होती है वो लिमिटेड होती है मखसूस होती है इसके बाहर उनका एरिया कैंट एरिया नहीं कहलाता तो उसकी एक बाउंड्री वाल होती है जिस तरह एक यूनियन कौनस की लिमिटेशन होती हैं कि इस एरिया के बाहर ये यूनियन कौंसल ख़त्म हो जाती है और अगली यूनियन कौंसल का आगाज हो जाता है इस कैंटोनमेंट के अंदर किसी भी किस्म की मुदाखलत से बचने के लिए उसका अपना एक बलद्याती निज़ाम होता है और बायदा इलेक्शंस भी मनक़द होते हैं और इस इलेक्शन में सिर्फ वो लोग हिस्सा ले सकते हैं जो इस कैंट के रहायशी हों और लाजिम ये है कि वो उसके अंदर रजिस्टर्ड भी हों ये निज़ाम बहुत पुराना चला रहा है 1864 से पहले बर सग़ीर మేబీ ఇస్ తరా కే ఇంతఖాబాత్ మునాక్ కి దోతే థే లేకిన్ ఫరక్ సిర్ఫ్ యహ థా కే సిర్ఫ్ ఔర్ సిర్ఫ్ వో లాగ్ ఇస్ మే హిస్సా లే సక్తే థే జో కే మిలిటరీ సే బాస్తా హే మౌజూద్ థే ఉస్ వక్త్ మిలిటరీ కే అందర్ ఔర్ వోహి లెజిస్లేషన్ వగైరా ఔర్ కనోన్ సాజీ వగైరా భీ కర్తే థే లేకిన్ ఇస్ కే బాద్ ఏక్ ఔర్ కనోన్ ఇంప్లిమెంట్ కియా గయా ఉస్కో नाफिजलमल किया गया और हर कैंट के लिए एक मजस्ट्रेट का वजूद भी अमल में लाया गया 1924 में एक और कानून नाफिज किया गया कि मिलिट्री के साथ साथ अब वो भी मुतल आवाम जो इस कैंट के अंदर मौजूद हैं और रजिस्टर्ड हैं रहाइ पजीर हैं वो भी इसके अंदर हिस्सा ले सकते हैं ये था कैंटोनमेंट बोर्ड कंटोनमेंट की हदबंदी बंदी क्या है कैंटोनमेंट बोर्ड होता क्या है कैंट एरिया क्या कहलाता है ये आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा अब बात करते हैं कि इसकी साख्त क्या होती है कितने हैं पाकिस्तान के अंदर कितने कैंटोनमेंट बोर्ड्स मौजूद हैं हर सूबे के अंदर कितने कितने कैंटोनमेंट बोर्ड्स हैं और मज़द इसकी डिवीज़न कितने वार्ड्स के अंदर हुई है सबसे पहले तो ये बताता चलूँ कि मुल्क भर के अंदर 42 यानी कि बयालीस कंटोनमेंट बोर्ड्स मौजूद हैं पूरे पाकिस्तान के अंदर जिनमें सबसे ज़्यादा सुबह पंजाब में 19, नौ खैबर पख्तूनखा आठ सुबह सिंध तीन बलूचिस्तान और तीन ही गिल बल्तिस्तान में मौजूद है और इन तमाम बयालीस बोर्ड्स को मज़ीद दो सौ बारह वार्ड्स के अंदर तकसीम किया गया है और इसके साथ साथ तक़रीबन इक्कीस लाख वोटर्स जो हैं वो रजिस्टर्ड हैं इन कैंटोनमेंट बोर्ड्स के अंदर जो कि टोटल बयालीस हैं अब तमाम के तमाम जो बोर्ड्स हैं वो वजारत दिफ़ा यानी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर काम करते हैं जब इलेक्शन कंप्लीट होता है तो हर बोर्ड अपनी अपनी कबीना बनाता है इसकी साख्त ये है यानी इसकी मज़ीद डिवीज़न्स हैं कि कौन कौन से बोर्ड्स कितनी आबादी वाले बोर्ड्स में क्या क्या होता है पहली किस्म उस में है कि अगर कंटोनमेंट के अंदर आबादी एक लाख या उससे जायद हो तो उसका भी एक सदर होगा और वो या तो हाजिर सर्विस कर्नल या ब्रिगेडियर होगा जिसको स्टेशन कमांडर भी कहा जाता है इसके साथ साथ एक हेल्थ ऑफिसर भी मेंटेनेंस इंजीनियर मजिस्ट्रेट, नो सिविल या मिलिट्री ऑफिसर्स जो स्टेशन कमांडर ही नामजद कर दे करेगा और बारह मनतखब मम्बरानस मौजूद होते हैं ये काबीना अपने मुतल बोर्ड यानी जिस कंटोनमेंट बोर्ड की ये काबीना होगी वो उसका ही इंतज़ाम चलाएगी ये थी पहली किस्म अब दूसरी किस्म के कंटोनमेंट्स कौन से हैं दूसरी किस्म के कंटोनमेंट बोर्ड्स वो हैं जिनकी आबादी पचास हज़ार से कम हो और उसका भी बोर्ड का भी एक सदर या स्टेशन कमांडर जैसे कि पिछली पहले पहली की समय था कि कर्नल या ब्रिगेडियर साहब होंगे इसके साथ साथ एक हेल्थ ऑफिसर मेंटेनेंस इंजीनियर मजिस्ट्रेट और एक नामजद ऑफिसर और दो मंतख मेम्बरान होते हैं ये थी टोटल काबीना दो तरह के कैंटोनमेंट्स होते हैं ये बहुत अच्छे तरीके के साथ आपको समझ आ गई होगी आप देखते हैं कि इन कैंटोनमेंट वार्ड्स के अख्तियार क्या हैं अब ये जो वार्ड्स एंड डिवीजनस की गई हैं अब ये निचली ग्रास रूट लेवल पर इनके जो इख्तियार हैं वो क्या कुछ कर सकते हैं नंबर एक कंटोनमेंट के बजट को पास करते हैं नंबर दो कंटोनमेंट के लिए तरक्याती मंसूबों का क़्याम यानी कि डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स जो हैं वो करते हैं नंबर तीन टैक्स को नाफि करते हैं और इकट्ठा भी करते हैं पहले टैक्स लगाया जाता है और उसके बाद उसको कैलकुलेट भी किया जाता है कलेक्ट भी किया जाता है इकट्ठा भी किया जाता है नंबर तीन नंबर चार सॉरी छोटे छोटे कवानीन को नाफिजलमल किया जाता है नंबर पाँच कंटोनमेंट की कारदगी का जायज़ा लिया जाता है ये हैं कंटोनमेंट बोर्ड्स कंटोनमेंट बोर्ड्स के जो मंबरान होते हैं या उसकी जो काबीना होती है कंटोनमेंट बोर्ड की जो फर्दर डिविजन्स थी वार्ड्स लेवल तक उनकी ये पाँच ज़िम्मेदारियाँ थी जिसके अंदर एक अपनी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स का क़्याम अमल में लाया जाता है नंबर दो कवान जो थे उनको लागू किया जाता है यानी टैक्स के कवानीन जो हैं उनको लागू किया जाता है और टैक्स इकट्ठा किया जाता है और उसके साथ साथ छोटे छोटे कवानी उनको बनाकर उनको नाफिजुल अमल किया जाता है और कंटोनमेंट बोर्ड की कारकरी को भी जांचा जाता है और सबसे अहम जो चीज़ थी कि कंटोनमेंट बोर्ड के, के बजट को भी पास किया जाता है उम्मीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो बहुत पसंद आई होगी अपना फ़ीडबैक देना ना भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक लाजमी कीजिएगा ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके थैंक यू अल्लाह हाफिज़